क्या आप जानते हैं कि एक छींक जिसे हम नॉर्मल समझते हैं वो इंसान को पैरालाइज करने की ताकत रखती है। और ऐसा ही कुछ इस लड़की के साथ होता है। जिसे छींक आती है तो छींक की फोर्स से वो नीचे झुक जाती है और इसकी रीढ़ की हड्डी में गैप बन जाता है और इस गैप में एक ब्लड वेसल्स फंस जाती है जिससे वो लड़की पैरालाइज हो जाती है। तो उस लड़की को वैसे ही व्हीलचेयर पर हॉस्पिटल ले जाते हैं और इसके बहुत से ऑपरेशन किए जाते हैं, लेकिन वो ठीक नहीं होती। लास्ट में डॉक्टर एक प्लास्टिक का केज डालते हैं जिससे उन दो टूटी हुई हड्डियों को इस तरह सीधा किया जाता है और ऐसा होने के बाद लड़की 1 महीने बाद बिल्कुल वैसे ही चलने लगती है।